अब आप खुद समझो, ये बड़े बड़े ट्रैक्टर के ट्यूब से इनके ऊपर रोड रोलर चढ़ेगा, फिर ये बोलेंगे धूम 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 धूम। बहुत मजा। आइडिया सिंपल है, हम जो है इस रोड रोलर ट्यूब के ऊपर चढ़ाएंगे और फिर देखते हैं कि वीडियो में कितना मजा आता है या फिर कितना धमाका होता है। अच्छी लाइफ में ये सब करने में मजा आता है, बस थोड़ी थकान हो जाती है क्योंकि शूट भी करना होता है। तो आज के लिए बस इतना ही लौंडो, अपन